सो है वालों, कैसे हो आप सभी लोग। तो वालों आज मैं तुम लोगों को मल्टीप्लेयर्स के चीट कोड के बारे में बताने वाला हूँ। इसके साथ साथ मैं तुम लोगों को और न्यू 3 कार्ड्स के चीट कोड भी बताने वाला हूँ। तुम लोग स्क्रीन पे देख ही सकते हो, मेरे पास इन सभी का चीट कोड आ चुका है। तो वालों इन सभी के चीट कोड तुम लोगों को लेने के लिए बस एक ही काम करना है, तुम लोगों को बस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो वालों अगर तुम लोग वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो यार चीट कोड काम नहीं करेगा। तो वालों वीडियो पे एक लाइक कर ही देना। तो वालों वीडियो चलते टाइम पे इस वीडियो के ऊपर कुछ नंबर आएगा जो इन सभी का चीट कोड होने वाला है। तो वालों वीडियो बहुत ही छोटी होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करना, ठीक है। तो वालों चलो बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.